आप देख सकते हैं दोस्तों, हमने एक टी शर्ट मंगाया है। हाँ, यहाँ पे कोई है नहीं, मेरे पास लिंक भी नहीं है। मैं एक हाथ से ही खोलूँगा। निकल ही नहीं रहा है, एक हाथ से जल्दी नहीं हो पाएगा, फिर भी आप लोग के लिए जल्दी करेंगे। पता नहीं कैसा आया होगा। यस, फाइनली दोस्तों, फाइनली दोस्तों खुलने वाला है एक हाथ से। मेन बात कोई है नहीं रिकॉर्डिंग करने के लिए, स्वयं करना पड़ रहा है। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये टी शर्ट है, देख सकते हैं आप लोग को खोल के भी दिखा देता हूँ मैं। टी शर्ट तो आ गया दोस्तों फाइनल, लेकिन टी शर्ट बहुत हल्का लग रहा है। चलो देखते हैं कैसा लगता है। अब हम ख़त्म करते हैं वीडियो। ओके बाय दोस्तों।